नमस्कार साथियों, मैं महेंद्र पुराण प्रधान पाठक प्राथमिक शाला पंचूरा। आप हमारे बच्चों के द्वारा छोटे छोटे बच्चों के द्वारा एक कविता पेश कर रहे हैं। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। ओके जी। मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, डाल डाल पर उड़ूं, डाल डाल पर उड़ूं, डाल डाल पर उड़ूं, डाल डाल पर उड़ूं, मैं पतंग बन जाऊं, मैं पतंग बन जाऊं, मैं पतंग बन जाऊं, मैं पतंग बन जाऊं, आसमान में सैर करूं, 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 अरे मैं मछली बन जाऊं, मैं मछली बन जाऊं, मैं मछली बन जाऊं, मैं मछली बन जाऊं, पानी में खेलूं, मैं पानी में मैं खेलूं, पानी में खेलूं, पानी में खेलूं, पानी में मैं खेलूं, पानी में मैं खेलूं, पानी में खेलूं, पानी में खेलूं, अरे मैं बंदर बन जाऊं, मैं बन जाऊं, मैं बंदर बन जाऊं, मैं बंदर बन जाऊं, पेड़ों में मैं उछली कूदूं, पेड़ों में मैं उछलूं कूदूं, पेड़ों में मैं उछली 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 कूदूं, मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, मैं चिड़िया बन जाऊं, डाल डाल पर उड़ूं, डाल डाल पर उड़ूं, डाल